हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल मिशन नर्सिंग ऑफिसर। तो आज हमारा टॉपिक है इक्विपमेंट बायोमेडिकल। जो बायोमेडिकल का इक्विपमेंट होता है हॉस्पिटल में, जैसे डिफिब्रिलेटर, वेंटिलेटर, ईसीजी मशीन, कार्डियक मॉनिटर, ठीक है। तो उसके बारे में हम अभी डिस्कस करेंगे। आई थिंक इस वीडियो आपको अच्छा लगेगा। वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब कर देना, आपको और भी वीडियो ऐसा मिलने के लिए। तो मिशन नर्सिंग ऑफिसर टेलीग्राम में भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इधर पीडीएफ ऑलरेडी मैं पोस्ट कर दिया हूँ, उधर से आपको मैं वन बाय वन स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा किसका क्या काम है, ठीक है। तो मैं पीडीएफ अभी ओपन कर रहा हूँ। तो देखिए अभी मैं पीडीएफ स्टार्ट कर दिया। फर्स्ट थोड़ा लाइट ब्राइटनेस इंक्रीज कर देता हूँ। हाँ, जो पहले हम डिस्कस करेंगे वो है वेंटिलेटर। इसको हम पहले डिस्कस करेंगे। मैं एक वन बाय वन बोल देता हूँ इसका क्या काम होता है, यूजेस क्या होता है, ठीक है। तो देखो इधर वेंटिलेटर एक मशीन है, ये लिखा हुआ है वेंटिलेटर और मैकेनिकल वेंटिलेटर। वेंटिलेटर का क्या काम होता है, ठीक है। जैसे नॉर्मल पेशेंट नहीं होते, पेशेंट ट्रैकेस्टोमी में है, ठीक है, इंटुबेशन पेशेंट है, उसको हम वेंटिलेटर कनेक्ट करते हैं। वेंटिलेटर में बहुत सारा सेटिंग रहता है, सीपैप, बाईपैप, एनआईवी, ठीक है। जैसे पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, ठीक है, जैसे नॉर्मली अनकॉन्शियस पेशेंट को हम वेंटिलेट करते हैं। आप सपोज देखा है जो हॉस्पिटल में काम करते हो तो वेंटिलेटर जरूर देखा होगा। और जो अभी फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर फ्रेशर्स हो वो अभी से देख लो थोड़ा सा वेंटिलेटर का क्या काम है, मैं बोल देता हूँ। तो वेंटिलेटर का यही काम होता है, जो अनकॉन्शियस पेशेंट जो खुद से सांस नहीं ले सकता है, उस पेशेंट को हम जिंदा रखने के लिए वेंटिलेटर पे लगाता है। तो एक नंबर ये हुआ वेंटिलेटर। उसके बाद सेकेंड नंबर में क्या है देखिए, नंबर सेकेंड में है एईडी। ये है ऑटोमेटिक एक्सटर्नल डिफिब्रिलेटर है। ये हम कब यूज़ करते हैं, सीपीआर के टाइम में। ये ऑटोमेटिक, जैसे हम हाथ से सीपीआर देता है, ठीक है, ये एक ऑटोमेटिक मशीन है। ये सीपीआर ऑटोमेटिक होने को हेल्प करता है। और थर्ड जो इम्पोर्टेंट है, थोड़ा समझ लो, मैं एक वन बाय वन करके बोल देता हूँ। थर्ड नंबर में देखो एक हाथ में प्रोब लगाया है, ये हुआ पल्स ऑक्सीमीटर। पल्स ऑक्सीमीटर में हम क्या चेक करते हैं, देखो इधर 98 लिखा रखा है। 98 मीन्स 98% ऑक्सीजन है, ठीक है। हमारा नॉर्मल ऑक्सीजन बॉडी में 90 to 100 होना चाहिए, इससे कम आया तो O2 सपोर्ट देना है, ठीक है। इधर 98 दिखा रहा है, मीन्स ठीक है, ओके। और नीचे 80 दिखा रहा है, देखो 80, वो 80 पल्स रेट है। वो पल्स रेट एवं O2 हमारे बॉडी में ऑक्सीजन कितना है, ये दो ही ये पल्स ऑक्सीमीटर मशीन में दिखाता है। तो 1 2 3 मैं ऑलरेडी डिस्कस कर दिया आप लोगों को। आई थिंक आप लोगों को समझ में आया, और नहीं आया तो कमेंट कर सकते हो, मैं रिप्लाई कर दूंगा। 4 नंबर 4, तो 4 नंबर में हम डिस्कस करेंगे। इधर क्या लिखा है एक बार देख लो, क्रैश का ट्रॉली, ठीक है। इसको हम कब, इसमें क्या रहते हैं देखो, इधर फोटो में थोड़ा जूम कर लेता हूँ तो थोड़ा अच्छे से देखो। देखो इधर में एक डब्बा दिख रहा है ना, क्रैश का। तो इसमें क्या रहता है, इसमें सपोज पेशेंट, इधर आप लोग देखेगा ये सीपीआर दे रहा है, सपोज पेशेंट की कंडीशन बैड हो गया इंटुबेशन के टाइम में, वो जो ड्रेसिंग क्रैश का ट्रॉली लेके आते हैं, उसमें ऑल इमरजेंसी ड्रग रहता है। इमरजेंसी ड्रग, बहुत सारा मशीन रहता है, लैरिंगोस्कोप रहता है, ठीक है, डिफिब्रिलेटर इसके ऊपर रहता है, ठीक है।
NS बॉटल रहता है, सर्जिकल ग्लव्स रहता है, ऑल इंजेक्शन रहता है जो इमरजेंसी के टाइम में हम लोग यूज़ करता है। ठीक है ना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आपको एक एक करके, मैं अभी हॉस्पिटल में काम करता हूँ, मैं आपको दिखा दूंगा। ठीक है, शॉर्ट वीडियो डालूंगा। लोग डस्ट कट में यही रहता है। उसके बाद 5 नंबर 5 में क्या है एक बार देखिए। बबल सीपैप, एक छोटा सा मशीन रहता है, सीपैप मशीन, कंटिन्यू प्रेशर एयरवे मशीन। ठीक है, इसके भी जो पेशेंट वेंटिलेटर में है वो सीपैप में हम कभी कभी पेशेंट को लगाता है रिकवरी के लिए। ठीक है, ये भी एक मशीन होता है जो मास्क के टाइप लगाता है। सीपैप मशीन जो वेंटिलेटर की तरह ही होता है एक टाइप का, वो भी मास्क लगाते हैं। देखो ये साइड में सीपैप मास्क, ये वाला मास्क लगाते हैं, सीपैप मास्क, ये वाला सीपैप मशीन और ये वाला सीपैप मास्क। ये वेंटिलेटर मास्क के भी ये नहीं लगा सकते, ये सीपैप मास्क वेंटिलेटर मास्क अलग होता है। ठीक है ना, ये सीपैप मास्क हम लगाता है, कब लगाते हैं जब पेशेंट खुद से सांस नहीं ले रहे हैं, पेशेंट को एस्थमा हो, COPD हो। ठीक है ना, जो पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत होता है उसको लगाता है सीपैप मशीन, उनको भी लगाते हैं। बाईपैप, सीपैप आप सुना होगा हॉस्पिटल में जो काम करते हो, जो नाम का मतलब मैं बोल देता हूँ, सीख जाओगे। वीडियो को समझ में नहीं आता रिवाइज करके सुन लो और कमेंट कर सकते हो। सोशल मीडिया के लिंक भी है, आपको कुछ डाउट हुआ तो आप मुझसे पूछ सकते हो, ऐसा कोई बात नहीं है। मेरा व्हाट्सएप नंबर भी इधर दिया हुआ है। नेक्स्ट आप देख सकते हो क्या है, एक डिफिब्रिलेटर है। बहुत सारा ये देखो एक डिफिब्रिलेटर है। ठीक है, बहुत सारा सिनेमा मूवी में आप देखा होगा, डिफिब्रिलेटर को यूज करते चेस्ट पे लगाते हैं जब पेशेंट का कंडीशन, पेशेंट बेहोश हो जाता है, जब ट्रेकिकार्डिया होता है पेशेंट को। ट्रेकिकार्डिया मीन्स 100 से भी ज़्यादा हार्ट रेट जब होता है तब ट्रेकिकार्डिया बोलते हैं। इस हम कब यूज़ करते हैं जब 200, 150, 100 हो जाता है, पेशेंट बेहोश हो जाता है, तब वो हम एक राइट चेस्ट और लेफ्ट चेस्ट बिलो में लगाते हैं। आप लोग देखा होगा, ये लगाते हुआ पेशेंट झटके से उठ जाता है। इसको एक करंट इलेक्ट्रोलाइट जाता है जो 2 पैडल्स है, एक पैडल्स 2 पैडल्स, इसमें हम लगाता है। ठीक है ना, ये इलेक्ट्रिक के साथ कनेक्ट करके लगाना पड़ता है डिफिब्रिलेटर। और नेक्स्ट है कार्डियक मॉनिटर। तो कार्डियक मॉनिटर आई थिंक सबने देखा होगा, क्योंकि हॉस्पिटल में कार्डियक मॉनिटर सबसे ज़्यादा यूज़ होता है पेशेंट के बेड साइड में। ठीक है, कार्डियक मॉनिटर का क्या काम है, इधर आपको थोड़ा जूम करके मैं दिखाना चाहता हूँ। देखो इधर 60 दिखा रहा है, 60 का मीन्स क्या होता है, 60 का ये 60 दिखा रहा है, ये ECG लीड्स है, ये ECG लीड्स, ये ECG लीड्स लगाते हैं ना पेशेंट को, ECG लीड्स लगाते हैं, वो 60 दिखा रहा है। ECG हार्ट रेट दिखाता है, हार्ट रेट नॉर्मली 60 to 100 होता है, इसलिए हम ECG लीड्स लगाते हैं। ठीक है, उसके बाद देखो 120/80, 120/80 क्या है, 120/80 है BP, सॉरी BP नॉर्मल कितना होता है, 120/80 होता है। ठीक है, समझ में आया ना। और इसका BP के साइड में देखो 90, इसको हम बोलते हैं मैप। इसका मैप मैं बाद में बोल दूंगा, बस कार्डियक मॉनिटर में क्या क्या होता है वो एक बार आपको बोल देता हूँ। और इसके बाद देखिए 98 जो दिखा रहा है,
ए ऑक्सीजन लेवल है, SpO2, SpO2 को हम ऑक्सीजन लेवल बोलते हैं। हमारा बॉडी में कितना ऑक्सीजन है वो इधर शो करता है। जब कम हो जाएगा तब हमको ऑक्सीजन सपोर्ट देना पड़ेगा। कार्डियक मॉनिटर हॉस्पिटल का सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक मॉनिटर है, बायोमेडिकल इक्विपमेंट, ठीक है ना। उसके बाद देखो, आप देख सकते हो इधर 20 लिखा हुआ है। 20 क्या है सब एक एक करके बोल देता हूँ, कोई भी परेशान नहीं। चैनल को आप आए हो तो थोड़ा सीख के जाओ, आई थिंक आप लोगों को वीडियो अच्छा लगेगा। 20 ए है रेस्पिरेशन, ठीक है। और क्या है रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन नॉर्मली कितना होता है, इधर कमेंट आपको पता हो, आई थिंक 12 to 18। इधर 20 है, मीन्स ज़्यादा नहीं है, बस नॉर्मली है, ठीक है। आई थिंक कार्डियक मॉनिटर के बारे में आपको सब पता चल गया, ठीक है। कार्डियक मॉनिटर ऑलरेडी बोल दिया। अभी लास्ट इधर देखो कितना नंबर हुआ, चलो एक एक करके बोल दे, तो नंबर को छोड़ो, सीखने में जोड़ दो। ये देखो अच्छे से थोड़ा, DVT पंप, इधर देखो क्या लिखा है, कुछ समझ में नहीं आता, गूगल में भी आप सर्च कर सकते हो। DVT पंप, DVT का फुल फॉर्म डीप, V फॉर वेन, T फॉर थ्रोम्बस। डीप वेन थ्रोम्बस मतलब जब हम लॉन्ग बेडेड पेशेंट रहता है तो जो पेशेंट उठ नहीं सकता है, थ्रोम्बस मीन्स क्लॉट बन जाएगा, एडिमा होगा, इसलिए हम एक मशीन इधर है हमारे हॉस्पिटल में, DVT पंप इसको बोलते हैं, डीप वेन थ्रोम्बस पंप। इधर एक मशीन देख सकते हो, और ये लेग में लगाने के लिए मैं थोड़ा मार्क कर देता हूँ, ये लेग में लगाता है, दो लेग में दो लेग में लगाता है। इसमें एक वायर होता है जो ये मशीन है, ये मशीन से कनेक्ट होता है, और इलेक्ट्रिक के साथ कनेक्ट करने के बाद मशीन, ये दो हम वो मशीन को कनेक्ट करता है, जैसे मसल क्रैम्प ना हो और थ्रोम्बस ना बने, ब्लड सर्कुलेशन होने के लिए DVT पंप हम लगाते हैं, ठीक है ना। आई थिंक आपको ये समझ आ गया। कुछ भी डाउट हुआ तो आप पूछ सकते हैं, और वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। चलो उसके बाद नीचे 1 by 1 सब जो हॉस्पिटल में इक्विपमेंट है मैं फुल एकदम सब बोल देता हूँ। आई थिंक आप लोगों को बहुत हेल्प होगा इस वीडियो से। ये तो ICU में सब यूज़ होता है, ICU में ये सब इक्विपमेंट आपको दिख जाएगा, सबको आई थिंक पता है, जिसको पता नहीं है वो देख लीजिए, और जिसको पता है वो भी एक बार देख लीजिए, रिवाइज हो जाएगा। ये देखो ये वाला मशीन, पोर्टेबल सक्शन मशीन, ये स्पेशली ICU में नहीं दिखते हैं, ये OT में दिखता है। OT मीन्स ऑपरेशन थिएटर, OT में दिखता है, और OT मीन्स ऑपरेशन थिएटर में दिखता है। इसका काम पोर्टेबल सक्शन मशीन, जो पेशेंट को सर्जरी हो रहा है, ब्लड ज़्यादा खुल रहे हैं, उसको सक्शन करने में ये हेल्प करता है, फ्लूइड कलेक्ट करने में ज़्यादा ही हेल्प करता है। और ये आप सबको पता होगा जो हॉस्पिटल में कभी ना कभी गया होगा, इसका नाम है ECG मशीन, ECG मशीन। ECG का फुल फॉर्म इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। एक ग्राफ एक पेपर की तरह होता है, देखो इधर पेपर का थोड़ा आ रहा है, और इधर लीड्स आ रहा है, ये 4 वाला लीड्स लेग में लगाते हैं हम लोग, 2 हाथ में 2 लेग में, ठीक है। और जो इधर 6 है, टोटल इधर 10 होता है, ठीक है। इधर 6 हम चेस्ट पे लगाते हैं, ठीक है। और इसी ग्राफ दिखाता है, ये हार्ट के बारे में बताता है, पेशेंट MI में है, माइकार्डियल इन्फेक्शन, कुछ रिस्क हो तो इधर हमको पता चल जाता है ECG मशीन के बारे में। यही था ECG मशीन के बारे में। नेक्स्ट नेबुलाइजर मशीन। नेबुलाइजर जो पेशेंट को अस्थमा है, सांस लेने की दिक्कत होता है, जो एक मास्क रहता है ऑक्सीजन मास्क की तरह ही,
देखो एक ऑक्सीजन मास्क की तरह रहता है, ऑक्सीजन मास्क, बट इसमें एक बबल्स ये छोटा वाला दिख रहा है, सेकंड वाला। ये क्या होता है, इसमें हम डुओलिन, बुडीगॉर्ड, एस्थलीन, जो पेशेंट को वही बोला ना जिसको एस्थमा है, सांस लेने में दिक्कत, उसको डेली हम डुओलिन, बुडीगॉर्ड जो डॉक्टर का एडवाइस लगाते हैं। और ये एक मशीन के साथ इधर वायर के साथ कनेक्ट है, ये वायर के साथ कनेक्ट है। इसमें जाके इसमें ईआर आता है, ईआर जाके नाक में आ जाए। ठीक है, आई थिंक वीडियो आप लोगों को नेबुलाइजर मास्क ऑल्सो समझ में आ गया। आई थिंक वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा है। तो सबसे इम्पोर्टेंट ये आपको वाट साइड पे जो काम करते हो उसको भी पता है, इसका नाम है ग्लूकोमीटर। इसका नाम है ग्लूकोमीटर, इसका नाम है ग्लूकोमीटर। इसका नाम है ग्लूकोमीटर। देखो इधर ग्लूकोमीटर हमको ब्लड में कितना ग्लूकोज है, GRBS जिसको हम बोलते हैं शॉर्टकट में, उसको पता चल जाता है। देखो इधर स्टिप्स भी दिखा रहा है, जो स्टिप्स इधर लगाना पड़ता है। और इधर प्रिक करने के बाद आता है, इधर ब्लड आने के बाद कितना तुम्हारा ब्लड में शुगर लेवल है। जैसे बोलते हैं ना पेशेंट को शुगर है, कैसे पता चलता है इसको शुगर है, ये ब्लड टेस्ट करने के बाद ही पता चल जाता है, तुरंत जस्ट एक सेकेंड के अंदर अंदर। ठीक है, इधर एक प्रिक रहता है, उसको टच करने के बाद थोड़ा ब्लड देना होता है, उसको दिखा देता है कितना है। सपोज इसको 60 है, मीन्स कम है, कम है। नॉर्मली 90 to 120 होना चाहिए हमारे ब्लड में शुगर। नेक्स्ट आते हैं सिरिंज पम्प। अभी सिरिंज पम्प आई थिंक सबने देखा होगा। सिरिंज पम्प में मोस्ट इम्पॉर्टेंट है हमारे कोई भी हॉस्पिटल में आप जाओ आपको दिख जाएगा। ये क्या काम करता है, सपोज कुछ इंजेक्शन होता है जो हमारा बॉडी ज़्यादातर नहीं ले सकते, जैसे नॉडैट हुआ, इन्फेक्शन, NTG हुआ, जैसे उसको स्लोली देना होता है हमारे बॉडी में। तब ये हमारे इधर सेट करने का एक तरीका होता है। देखिए इधर एक मशीन है, इधर एक सिरिंज आपको दिख जाएगा, नॉर्मल सिरिंज से ज़्यादा बड़ा है ये सिरिंज। ये सिरिंज है 50 cc। हम सपोजली देखे हैं 10 cc, 5 cc, 2 cc, बट ये सिरिंज 50 cc होता है, जो ये मशीन को कनेक्ट करता है हमारे बॉडी में स्लोली। इधर भी एक देख सकते हो, इधर एक पंप की तरह सेटिंग है, और इधर 231 दिखा रहा है। उधर हम सेट कर सकते हैं कितना ml देना है हमारा बॉडी में पर आवर के हिसाब से हमारे बॉडी में फ्लूइड जाता है। सपोज डॉक्टर ने बोला 10 ml पर आवर देना है, तो हम सपोज जो हमारा क्या बोलते हैं उसको IV सेट होता है, सबने IV सेट आई थिंक देखा होगा, जो नॉर्मल सैलाइन देते हैं, उससे हमारे बॉडी में नहीं दे सकते, क्योंकि उससे ज़्यादा चल जाएगा तो हमारा बॉडी में रिएक्शन देखा देगा, हमारे काम नहीं होगा। इसलिए सिरिंज पंप हम लोग यूज़ करते हैं। इधर देखो और भी सिस्टम है, कितना ml देना है, प्लस ऊपर माइनस कितना 1.1 दे सकते हैं, सब दे सकते हैं। इधर सेटिंग है, और इधर देखो ओके है, स्टार्ट है, स्टॉप है। इधर जो बटन्स है आपको आई थिंक हॉस्पिटल में जो काम कर रहे हो उसको आई थिंक पता होगा, नहीं पता होगा तो मैं बोल देता हूँ, सीख लो। और इधर सिरिंज पंप से एक देखो लाइन गया है, इसको बोलता है पीमो लाइन। एक लाइन होता है पीमो लाइन, उसके बाद ये किससे कनेक्ट होता है, IV कैनुला, जो पेशेंट का बॉडी में लगा होता है। तो सिरिंज पंप के साथ एक पीमो लाइन लगा होता है, पीमो लाइन एकदम कनेक्ट करता है हमारा IV कैनुला, जिसके साथ हमारा बॉडी अटैच है। तो यही था सिरिंज पंप के बारे में। और एक इम्पॉर्टेंट उसके बाद इन्फ्यूजन पंप, ये सेम ही है सिरिंज पंप की तरह ही। इसको थोड़ा डिफरेंट है। डिफरेंट बोले तो क्या, इसको जो IV सेट नॉर्मली NS जाता है, सपोज डॉक्टर एडवाइस किया 500 जैसे रहता है, उसको सपोज डॉक्टर एडवाइस किया 50 ml पर आवर, तब हम
ऐसे तो कैलकुलेट नहीं कर सकते, इसलिए हम इन्फ्यूजन पंप से इधर कैलकुलेट करते हैं। इधर देख सकते हैं आप, इधर ड्रॉप सब लिखा है, कितना ml दे सकते हैं, स्टार्ट स्टॉप। आपको एक बार देखे तो पता चल जाएगा। आपको जस्ट मशीन का नाम याद रखिए और हॉस्पिटल में जाके अप्लाई कीजिए। कोई भी प्रॉब्लम हो तो मेरे से आप पूछ सकते हैं। ये मशीन देखिए, एनेस्थीसिया ज़्यादातर ओटी में दिखा जाता है। जो मैं बोल रहा था आईसीयू में दिखा जाता था, ये ओटी में दिखा जाता है। इसका काम है, सपोज पेशेंट को बेहोश करना है, एनेस्थीसिया देना है, जैसे पेशेंट को पेन नहीं होगा, इसलिए हम एनेस्थीसिया मशीन लगाता है। ठीक है। फोटोथेरेपी यूनिट, एक फोटोथेरेपी यूनिट है जो ये वाला फोटोथेरेपी यूनिट है। देखो, कोई भी पेशेंट को फोटोथेरेपी करना है तो छोटा छोटा बेबी के लिए इधर रखते हैं। ठीक है। ये वाला क्या है, किसको पता है बोलिए, एक बार कमेंट कर देना। इंक्यूबेटेड क्लोज केयर सिस्टम, जो पेशेंट का थोड़ा कंडीशन खराब होता है तब वो पेशेंट को इधर रखते हैं। ये ज़्यादातर पीडियाट्रिक वार्ड में देख सकते हैं हम लोग। नेक्स्ट, ये है रेडिएटेड वार्मर ओपन केयर सिस्टम। एक वार्मर है जो पेशेंट का हाइपोथर्मिया में जा रहा है, जैसे पेशेंट का टेम्परेचर कम हो गया, उधर पेशेंट को रखते हैं। कोई भी मूवी में आप लोग देख सकते हो, ये बहुत सारा सीन में भी ये दिखाता है, जिसका कंडीशन अच्छा नहीं होता है, बेबी कोल्ड हो जा रहा है जन्म होने के बाद, तब वो रखता है। ठीक है। तो यही था इम्पोर्टेंट टॉपिक। ये है ईसीडी मशीन, ये भी आप हॉस्पिटल में देखोगे। ईसीडी मशीन भी ओटी, पीडियाट्रिक वार्ड में और आईसीयू में देख सकते हो आप लोग। यही था इस पीडीएफ में, जो हॉस्पिटल में ज़्यादातर यूज़ होता है। आई थिंक वीडियो को आप लोग अच्छे से समझे। नहीं समझ में आया तो कमेंट कर सकते हो। थैंक यू। जो फुल वीडियो देखे, आई थिंक आप लोगों को समझ में आ गया। अब वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना भाई, लाइक एंड सब्सक्राइब, एंड तुम्हारे फ्रेंड के साथ शेयर भी कर देना। मैं जितना आता था मेरे को, मेरा 2 साल के एक्सपीरियंस है, तब ये आपको बोल दिया हूँ। कुछ भी नहीं समझ में आया तो कमेंट कर सकते हो आप, दी ब्रो ये समझ में नहीं आया, मैं तुरंत ही आपको रिप्लाई कर दूंगा। यही था, यही कितना आइटम्स था, आई थिंक 20 आइटम्स आपको हॉस्पिटल में इजीली मिल जाएगा। इससे हमको काम करना है 24 आवर्स, इससे ज़्यादा नहीं रहता है। हॉस्पिटल में जितना बायोमेडिकल इक्विपमेंट होता है सब इसमें ही रहता है। तो इस वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए। तो वीडियो को एक बार में समझ में नहीं आता 2 बार देख लेना, बट बुक के साथ और टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाना, उधर के आपको इजीली होगा, क्योंकि सब पीडीएफ में उधर ही शेयर कर सकता हूँ और उधर आपको मेरे को एसएमएस भी कर सकते हो, मैं तुरंत ही रिप्लाई दे दूँगा। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।